Good evening, everybody. This is a very long due topic, which I didn't do it. Had been saying that I will be doing again and again. Har candle kuch kehti hai. We all are trading on candles. We trade on candles. Hume candles dekhte hai. Red hai, green hai, doji hai, spinning top hai. Ye kya hai? Kabhi socha hai ki ye aapko ek level pe jaake kya batati hai ki ye kaise ghoomengi? We see four or five candles and suddenly we see either the market goes up from there or goes down. None of us has ever tried to even look at these, ki how these candle combos form. Mind mat karna. Main Facebook pe aaj aapko dikhaunga ki kareeb maine aaj se 2 mahine pehle post kiya tha aur maine ek webinar mein bhi bola tha ki let's learn group mein maine dala hua hai. Aap log ek baar padh ke to dekho. Maine usme logic bhi dala tha. I trust nobody has read it except there are only 10 people who saw that pic and liked it. So now let's start it. Standard disclaimer, this is a free educational platform. We do not offer any kind of paid courses. There are mentors who come here who teach us for free of cost. They may promote. You want to join them. It's purely your discretion. None of the mentors in the Let's Learn and the ATG group will ever tell you to join such a course. We don't intend to change anyone's investment or trading styles. All presentation in this forum is for education purpose. None of us are SEBI registered and do not guarantee results. We are only sharing our experiences with you. Please understand the concept and do ample back testing or paper testing before you actually take the trade. Please feel free to leave the webinar if you are not comfortable. Many webinars are taken by mentors who may end up to be a paid web mentors. This platform does not take any responsibility of any kind if you wish to take the course under that mentor. It is solely your decision. Now, what is a candlestick? Candlestick is kind of a price chart used in technical analysis that displays high, low, open and close of a security for a specific period. This is this definition which is given on Google for candlesticks. If you go on this thing, is we have different type of candlesticks. We have Renko charts, we have Japanese candlesticks, we have Heiken Ashes, we have line chart, Kagi, blah, blah, blah. We have too many things. So we will be dealing today with Japanese candlesticks. Have you ever realized what a candle, what a candle actually looks like? A candle consist of both the things, both buyers as well as the sellers. It is never that a buyer is there and a seller is not there. If somebody is buying, that means somebody is actually selling it also. So the all candles have buyers and sellers both. Common psychology is sellers think he has sold at a higher price and the price will fall. And a buyer thinks he's smart that he has bought cheap and he's going to sell expensive. खरीदने वाला यह सोचता है कि मैं बहुत स्मार्ट था, मैंने सस्ता खरीदा, महंगा बेचूंगा. सेलर सोचता है कि मैंने बहुत महंगा बेचा, अब मैं इसको नीचे गिरने पे सस्ते में खरीदूंगा. ये एक कॉमन साइकोलॉजी है एक कैंडल में, और एक कैंडल में ये दोनों होते हैं हमेशा. ऐसा नहीं होता है कि सिर्फ बायर ही बायर हुए. हर कैंडल में एक टग ऑफ वॉर होती है, ये जिसको हम रस्सी खींचना कहते हैं, एक बायर और सेलर के बीच में. कौन जीतता है वो डिसाइड करता है कि मार्केट किस साइड जाएगी. सो अंडरस्टैंडिंग ऑफ ए कैंडल इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग. इफ यू हैव नॉट अंडरस्टूड द कैंडल स्टिक पैटर्न्स और एवरीथिंग, देन द चांसेस ऑफ यू मेकिंग सक्सेस आर नॉट वेरी हाई. इफ यू आर एबल टू अंडरस्टैंड कैंडल स्टिक, यू हैव ऑलमोस्ट मास्टर्ड मोस्ट ऑफ द थिंग्स. You had ample webinars on how to draw support and resistances. So we will not go into that part at all. Now, everybody thinks that candlestick patterns do work. Sab kehte hain morning star hai, evening star hai, ye hai kya kehte hain, three crow, three hanging, pata nahi, blah blah, bahut sare naam hai. बट कभी किसी ने गूगल पे सर्च करने की कोशिश की है कि प्रोबेबिलिटी कितनी है कि कैंडलस्टिक पैटर्न विल वर्क? इट इज ओनली 50%. द प्रॉब्लम ओनली इज व्हाई दिस डिक्रीजेस इज
support and resistance marking. They will always form only on support and resistance, and this accuracy goes up at least to 70%. I will show you today everything. I will show you how it is done. So candlestick pattern actually hamara sab 50% successful hai, and maximum at support and resistances. Now common patterns of candlesticks. Hamari candlesticks kaise hoti hai? Please don't get bored. Kyunki ye aapko main basic funda sikhaya bina, I'm not going to go forward. Ultimately aap kahoge 2 plus 2 to 4 hota tha, hame aaj tak pata kyun nahi laga. Now, which is the most reliable candlestick? For intraday, it is shooting star and hammer is considered to be the most reliable. But I don't think so. I need to tell you what is shooting star and what is an hammer is. So, ek funda yaad rakhna. Ye shooting star hai, hawa se upar se niche girta hai. To agar resistance pe shooting star bane to wo hota hai. Hathoda hamesha agar niche se bachta hai to jyada मजेदार होता है. सो दिस इज एन हैमर, दिस इज अ शूटिंग स्टार. वी विल डिस्कस ऑल दीज थिंग्स इन द कमिंग स्लाइड्स. नाउ दिस इज व्हाट इज अवेलेबल ऑन योर गूगल. इफ यू सी द चीट पैटर्न्स, बुलिश इंगल्फिंग, बियरिश इंगल्फिंग, थ्री स्टार, बुलिश किकर, इवनिंग स्टार, बियरिश किकर, एंड अपर विंडो, लोअर विंडो, अबैंडन बेबी, bearish abandon, bullish abandon, they are all given it. I just, you can't remember them, you can't remember their patterns, their names and everything. So the best is you should remember what these two candles combine and tell you. Now how many of you actually trade using a candlesticks? Not more than 10%. At least this is, ye to main zyada bol raha hu, 10% se zyada log nahi karte. Kyun? हम ये ढूंढते हैं कि हमें कोई रेडीमेड सेटअप मिल जाए और हम इस पे काम करें, है ना. दिस इज व्हाट वी एक्चुअली लुक एट. नाउ लेट्स कम डाउन टू द रियल बेसिक्स. नाउ दिस इज ए सिंपल कैंडल और विच वी कॉल ए बुलिश कैंडल. द ओपन इज हेयर, क्लोज इज हेयर, इट टचेज एन हाई, इट टचेज ए लो. Anybody can tell me, is there a graph can be made on a candle, simple candle? Anybody? Okay, now let me see it, show you. This is the open, went low, went high, close. Ban gaya sir, graph. Right or wrong? So you have a moment. If you have another green candle coming here like this, so it will open like this, goes up like this. So ye aapka higher high nahi ban gaya, higher low. So this is how the patterns of candles work. Ye sab maine Facebook pe dala hua hai, bahut der ka dala hua hai, koi dekhta hi nahi. Maine in fact candle combos ka bhi dala hua hai. Now same way we go to a red candle. This is the open, high, low, close. ग्राफ बन गया ना. अगर आप एक और रेड कैंडल बनती है, ग्राफ नीचे आ गया आपका. हायर लोस और लोअर लोस, लोअर हाई, सॉरी लोअर हाई से. So this is how a graphical formation happens. We are not going to read these. This I am going to, I have kept for another webinar. I'm not going to, I'm just telling you. Now what happened here? There are sellers, there are buyers. Dono hai isme. But number of buyers are so high that they, even if the sellers tried, they pushed the price up like this. Very small role of sellers out here and here. Rest of the area is only by buyers. ये पूरा buyers dominated. Red candle में opposite है. Buyers ने कोशिश की कि इसको हम ऊपर ले जाएंगे और यहां से हम ऊपर खींच लेंगे, नहीं हुआ. Sellers ने बीच वाला सारा area dominate कर लिया. So this is the difference between a bearish and a bullish candle. ये बहुत बार हमने discuss कर लिया, तो we will not waste time on it. Now comes
द रियल पार्ट, इसको हम हैमर कहते हैं जो अभी हम डिस्कस कर रहे थे। इसका ग्राफ कैसे बनेगा? ओपन, लो, हाई, क्लोज। बेसिकली सेलर्स ट्राई टू पुल इट डाउन एज मच एज पॉसिबल, पर बायर्स ने खींच के उसको ऊपर ले गया। सो दिस इज ए बुलिश काइंड ऑफ ए कैंडल, दिस इज ए बियरिश। आपकी अंडरस्टैंडिंग इसके लिए डिफरेंट हो सकती है, आई डू एग्री, बट मैं जैसे इसको सोचता हूं, ये ओपन है, डिस्पाइट बायर्स बेस्ट एफर्ट द सेलर्स वन द लास्ट लेग, एकदम लास्ट लेग वो जीत के गए एंड इसको नीचे क्लोज करा दिया। ये सब कैंडल्स हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, हम जान लेंगे। ये मारुबुजू है जिसमें 95% इज द बॉडी एंड रेस्ट इज वेरी स्मॉल एरिया इज फॉर द विक्स। तो सेलर्स बहुत कम है, इसमें बायर्स बेचारों को कुछ कर ही नहीं पाए, उनको तो उठा के एकदम सीधा नीचे पटक दिया। वो तो बेचारे कोई कोशिश ना, वो तो 1% भी इसमें मूवमेंट नहीं करा पाए। तो यू मस्ट नो कि वाई दिस, व्हाट इज द साइकोलॉजी बिहाइंड इट। सेलर्स तभी हैं तो जब बायर्स हैं, तो कहीं ना यहां पे भी बायर होगा, यहां बैठा होगा, यहां होगा, यहां होगा, बस यहां तक बायर सारे खत्म हो गए। सो नाउ लेट्स गो ऑन टू द रियर पार्ट्स। नाउ ये आपकी डोजी कैंडलस्टिक्स है, आई डोंट वांट टू डिस्कस ऑल दिस थिंग। ये हाई है, ओपन क्लोज है, ग्रीन होगी तो मतलब अल्टीमेटली लास्ट मिनट पे एकदम बायर्स ने गेम जीता। रेड हो जाती है तो नहीं यार, थोड़ा सा सेलर्स का है। जरूरी नहीं है कि मार्केट यहां से ऊपर जाए नीचे जाए, बट देयर आर साइंस ऑफ इनडिसिसिवनेस एंड लास्ट में एकदम ही लास्ट मोमेंट पे कोई एक तरफ की पार्टी जीत गई। यही बात है। अब इसमें एक दो चीजें और होती हैं। फोर प्राइस डोजी वेयर ऑल द फोर थिंग्स आर एट द सेम लेवल, वेरी रेयर टू सी, वेरी रेयर टू सी। हाँ, किसी इनलिक्विड स्टॉक में शुरू आपको मिल जाएगा, बट वेरी रेयर टू सी इन एनी वॉलेटाइल स्टॉक। Rest, long legs doji, gravestone doji, they are very commonly seen. You can see it very commonly in your charts at any time frame. Bigger the time frame, more is the power of the candlestick. So, jitne bade time frame mein aap dekh rahe ho, utne bada power hai iski. Okay, now this is what is, if you say is, if you see what kind of dojis we see. ए नॉर्मल डोजी का जो सक्सेस रेट इज एन इनडिसिसिव कैंडल। लॉन्ग डेज जो डोजी इज ऑल्सो इज एन इनडिसिसिव कैंडल। ड्रैगन फ्लाई द फर्स्ट टाइम इट इंडिकेट्स टूवर्ड्स द चेंज इन द डायरेक्शन, बिकॉज सेलर्स नीचे लाए थे और बायर्स ऊपर खींच के ले गए। सो इट इंडिकेट्स टूवर्ड्स चेंज इन द डायरेक्शन। ये नॉर्मली आपको बॉटम पे मिलेगी और ऐसे मिलती है। ग्रेवस्टोन डोजी इज नॉर्मली सीन एट द रेजिस्टेंस एंड इंडिकेट्स चेंज इन द डायरेक्शन। एंड द अल्टीमेट एंड द वर्स्ट डोजी वेयर द इंडिसिजन कैन बी देयर इज द फोर प्राइस डोजी और द फोर स्टार डोजी। इट देयर टोटली इनडिसिसिव कैंडल्स। नाउ विच कैंडल डिड आई मिस? Which candle did I miss? Anybody? Spinning top. किसी को ध्यान नहीं गया कि मैंने एक बड़ी कॉमन कैंडल को मिस कर दिया। किसी ने ध्यान नहीं दिया इस पर, क्योंकि आप लोग सिर्फ उसको देखते रहे। Now this is a single candlestick pattern. Body has a small as compared to the wicks. ये ऊपर वाली wick buyer की होती है, ये जो buyers करते bullish करते हैं, नीचे वाली sellers के करीब बनती है approximately। वो नीचे खींच रहे थे, buyers खींच के ऊपर ले गए। Shadow has to be very big in both the sides up and down. Color of the candle usually doesn't matter. It means the price can move any direction from here because ये first sign of indecisiveness शुरू हो गया है real में। ये doji के अलावा change in direction के लिए एक अलग से candle होती है जो कहते हैं। ये मैंने आपको वही बात बताई है। The bulls tried to push the price up but didn't manage to hold up to a significant high levels.
And while the bears tried to push it down, and they couldn't take it down. So it closed somewhere in between. So if the close is above the open, then it's a green candle. It indicates bullish. If the close is below the open candle, it is known as bearish candlesticks. Can two candles be combined to make one? Can two candles be combined to make one? Yes, it should be combined, especially at support and resistances, to be a little more definitive. This is how you combine. You will pick up the open of the first candle, close of the second candle, high and the low. Now, this is the concept you need to say. This is your candle one. So, candle one ka humne open pakadna hai. Candle one ka bhi humne close pakadna hai. Aur humne candle two ka bhi close pakadna hai. Ye close hua. Ye candle humari ban gi. Ye humare do highs the. Ye wale hissa humara high mein chala gaya. वो कहते हैं ना, जैसे हम सब्ट्रैक्ट करते हैं, ये वाला हिस्सा हमने इसमें से सब्ट्रैक्ट कर लिए, तो ये हमारी एक कैंडल बन गई जिसको हम ब्लेंडेड कैंडल कहते हैं, और दो कैंडल्स की हमारी एक कैंडल बन गई. दिस इज हाउ ए वन ब्लेंडेड कैंडल इज फॉर्म्ड. अब वही देखो, नेक्स्ट इज इस कैंडल को हमने इसमें से माइनस कर दिया इतना हिस्सा. We have minus this candle from this candle. So this whole becomes a one long this thing. This forms a kind of a inverted hammer or a shooting star for you. Any issues, any questions, please ask it right now, because once we start going into the two or three candle system, then you won't understand. Anybody who has an issue, please unmute and ask me. आपने इस कैंडल को, फर्स्ट कैंडल को सेकंड कैंडल में से माइनस करना है. ये आपका बन गया एक्स्ट्रा जोन. ये आपका हाई था कैंडल का, ये आपकी एक विक बन गई, और नीचे वाली ये वाली इसकी लो की विक बन गई. सिंपल है ये, एक्चुअली इसे प्लस दिखाते हैं, एक्चुअली इसको हमने इसमें से माइनस करना है. सेकेंड कैंडल ने फर्स्ट कैंडल के इफेक्ट को पूरा निगेट कर दिया. नाउ दिस इज ए काइंड ऑफ शूटिंग स्टार फॉर यू. वी विल डिस्कस मेनी थिंग्स एंड we will keep on discussing many more things. Same thing here. ये candle को हमने ऐसे minus कर दिया, तो ये हमारा एक body बन गई, ये wick, और ये आपकी bullish engulfing becomes a hammer. तो मैंने आपको क्या बोला था, most prominent is hammer and shooting star. अब आपकी ये कैंडल हमने बीच में से माइनस कर दी ऐसे, ये आपकी ऊपर से गई, नीचे क्या पोजीशन बना दोनों कैंडल में से, ये वाला बचा, ये आपका बन गया शूटिंग स्टार, और ये आपका कॉमन पैटर्न होता है बियरिश एनगल्फिंग. इसके नीचे एक छोटी सी कैंडल बंद हो, ट्रेड लो, इसको स्टॉप लॉस लगा दो, बट आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस मार्क करने आने चाहिए. Yeah, we need to actually see the open. No, there are ways to do it. We'll just keep on discussing all the candle combinations we are doing. Now, same here. Ye candle, aapki upar se niche aa rahi. This is piercing pattern aapka. Is candle ka high mark karo, body ka. Isko mark karo. Kya bana aapka? Hammer. अब ये आपका डार्क क्लाउड है, इस कैंडल को इसमें से माइनस कर दो, ये आपकी दोनों बॉडीज में से डिफरेंस आ गया, ये आपका शूटिंग स्टार बन गया, आपका ये बेरिश पैटर्न आ गया. घूम फिर के ज्यादातर कैंडल्स विल एंड अप मेकिंग हैमर, शूटिंग स्टार एंड स्पिनिंग टॉप्स. वी विल कीप ऑन डिस्कसिंग दैट. ये अभी है,
अब ये चार कैंडल्स आ गई। अब ये पैटर्न आई विल रिक्वेस्ट एवरीबडी टू रिमेंबर दोज हु आर डूइंग इंट्राडे ट्रेडिंग, इफ यू सी दिस पैटर्न, चाहे मूविंग एवरेज के राउंड बन रहा है, आपके सपोर्ट रेजिस्टेंस पे बन रहा है या शेयर अप ट्रेंडिंग में है, अगर तीन कैंडल के बाद ये आता है एंड इट कट्स द हाई ऑफ दिस कैंडल, ऑलवेज टेक ए बुलिश ट्रेड एंड कीप दिस एज योर स्टॉप लॉस। दिस इज अ वेरी स्ट्रॉन्ग साइन। इंट्राडे में ये पैटर्न सबसे अच्छा काम करता है। नाउ अब आप इसमें देखें, नाउ लेट्स सी हम इनकी बॉडीज को पूरा सब्ट्रैक्ट करते हैं। सो दिस इज द कैंडल विच इज रिमेनिंग, हैमर। सो दिस इज हैमर। Got it? ये चार कैंडल्स को मैंने इसमें से सब्ट्रैक्ट कर दिया और ये हमारे पास जोन बना, तो ये हमारा बन गया हैमर। अब ऐसे ही को देखो, क्या बना सर? हैमर बन गया ना, हैमर। और हम इसको वेट करते रहते हैं, ये थ्री इनसाइड अप बन गया, थ्री इनसाइड डाउन बन गया। कितना आसान है इसको समझना, ये हैमर बन गया। चलो देखते हैं आगे, शायद कुछ और भी नया निकल जाए। अब ये क्या बनेगा? फर्स्ट बुलिश इंगल्फिंग हम कर चुके हैं, बियरिश इंगल्फिंग हम कर चुके हैं, हम अब इसको देखते हैं, ये हरामी कैंडल्स को। पहली कैंडल का क्लोज और दूसरी कैंडल का क्लोज, इसका क्लोज, लेट्स डिस्कस इट आउट, ये क्या बनेगा हमारा? इसका क्लोज अगर हम इसको इसमें से माइनस करें, स्पिनिंग टॉप। यस लवली, हु इज दिस जेंटलमैन, हु इज दिस जेंटलमैन, प्लीज आइडेंटिफाई योरसेल्फ सर। सर महेश कुमार। हाँ नाइस लवली। सो ये बना हमारा स्पिनिंग टॉप, तीसरा कैंडल बाहर आ गया ना। अब ये देखो, इस कैंडल को इसमें से माइनस करो, हैमर। अब इसको आप इसमें से माइनस करो, पहले में से इन्वर्टेड हैमर या शूटिंग स्टार आप बोल लो, इसको इसमें से माइनस करो, अगेन हैमर, इसको इसमें से माइनस कर दो इतने हिस्से को, ये आपकी कैंडल बची, फिर हैमर। तो घूम फिर के तो यही दो बन रहे हैं ना, और तीसरा हमारा बन रहा है इस स्पिनिंग टॉप। तो आसान नहीं कि इसके ऊपर स्टॉप लॉस लगाओ, इसके नीचे ट्रेड लो और चलने दो, बनना तो इसी पे है ना, आप अल्टीमेटली तो यही पैटर्न्स देखते हैं हम लोग। एनी डाउट स्टिल नाउ? Any doubt still no? लगता है या तो किसी को समझ सबको आ गया या नहीं तो किसी को नहीं समझ आया। सर सौरभ बोल रहा हूँ। हाँ सौरभ। सर हरामी के अंदर स्पिनिंग टॉप कैसे बनेगा? एक्चुअली कि जैसे कैंडल स्टार्टिंग में थोड़ा सा बताता हूँ, हरामी के अंदर जैसे ओपन हुआ नीचे, ओपन के बाद वो हाई मारा उसने और क्लोज हुआ, क्लोज के बाद वो नीचे ओपन हुआ और नीचे बंद हुआ, तो ये स्पिनिंग टॉप कहाँ बना? ये क्या? एक सेकंड, इसको भी नीचे ले आऊं मैं। ये हाई हो गया, ये लो हो गया, ठीक है। आपने ये कैंडल इसके बीच में से कर दो,
ये एक आपकी डंडी आ गई जी, ये एक डंडी आ गई, क्योंकि ये तो ये वाला हिस्सा तो पूरा निगेटिव हो गया ना आपका, ये तो पूरा जीरो हो गया क्योंकि ये कैंडल बीच में आ गई। बॉडी क्या बनी आपकी, ये बीच में आपने माइनस कर दी ना इसको, तो आपके पास तो यही बॉडी बची ना फिर उसकी जी, ये स्पिनिंग टॉप बन गया। आप इसके यहाँ कटता है तो आप यहाँ पे ट्रेड लोगे, आप इसके नीचे कटता है तो आप इधर ट्रेड ले लोगे। जी जी सर, क्लियर क्लियर क्लियर। अब ये तो बुलिश बियरिश हरामी डार्क क्राउड राइजिंग सन टू लोस टू हाईस क्लोज। नाउ आई आस्क वन क्वेश्चन, फेसबुक पे कल मैंने दो रेयर पैटर्न्स डाले थे, आई वांट द नेम ऑफ देम। मैंने कल फेसबुक पे दो रेयर डाले थे जो मैंने एक बड़े स्टॉक में उठाए थे एंड दे वर द रीजन व्हाई आई पिक्ड अप ए वेरी गुड ट्रेड। चलो पढ़ लेना, मैं बताऊंगा नहीं अब, ये आप लोगों के लिए एक होमवर्क रहा। आप अपने सिग्नल कैंडलस्टिक सिग्नल दिखाता हूं भी आपको, मैं सब दिखाता हूं आपको, मैं सब डालता रहता हूं। तो अब आपको समझ आ गया ना हैमर कैसे बनता है, तो क्या ट्रेड लेना है कैसे, ये सारे हैमर्स और शूटिंग स्टार का गेम है। और तीसरा है स्पिनिंग टॉप, बहुत रेयर होता है कि आपको फुल बुलिश हरामी या बियरिश हरामी कैंडल्स मिलेंगे लगातार, दो लगातार ग्रीन मिलती है, इट बिकम्स ए ऑलमोस्ट ए मारुबुजू। सो वेयर डज द मैक्सिमम रेलेवेंस लाइज, द मैक्सिमम रेलेवेंस ओनली लाइज जब ये सपोर्ट और रेजिस्टेंस पे बने। आप कोशिश करो बना के, डोंट ट्राई टू ट्रेड इट, जस्ट ट्राई टू सी इट वेदर इट वर्क्स और इट डजंट वर्क। मैं भी आपको दिखाता हूं कुछ टाइम फ्रेम में, थोड़ा बहुत दिखा पाऊंगा जितना है, जितना मुझे आता है मैं उतना दिखाता हूं। सो लेट्स ट्राई इट ऑन ट्रेडिंग व्यू टू ड्रॉ हाउ टू ड्रॉ सच ए कॉम्बो कैंडल्स, बिकॉज रेट्रोस्पेक्ट में बोलना बहुत आसान होता है कि ट्रेड मूव कर गया, बट आप जब प्रोस्पेक्टिव में इसको आराम से ऑब्जर्व करोगे आधा घंटा बैठ के, तो यू विल अंडरस्टैंड कि आपके सपोर्ट रेजिस्टेंस पे ये शेयर घूमता कैसे है। ये बहुत बड़ी साइकोलॉजी का फैक्टर है, लुक रिक्वायर्स लॉट ऑफ पेशेंस, यू हैव टू एक्चुअली लुक एट द कैंडलस्टिक्स इन दैट वे। हम देखते नहीं है, हमें फैंसी इंडिकेटर मिल गया, डॉक्टर कमल ने एक थ्री प्रॉन्ग स्ट्रैटेजी कराई, ट्रेड विद ट्रेंड एक ये कराए, सुपर स्कैल्पर टेक्निक, अब मैं आ रहा हूं लेके सुपर स्कैल्पर स्ट्रैटेजी, वो तो मस्ती चीज है, वो तो देख के बंदा वैसे ही कह गया यार मैं ट्रेड क्यों करूं। कल मैंने बिटकॉइन में 2000 रुपीस उसमें किए, मैंने अपनी होल्डिंग्स ऊपर बेच दी और नीचे आके आराम से मैंने कवर की। तो देयर आर डिफरेंट वेज ऑफ डूइंग इट। अब क्रिप्टो में काम करना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, एस पता नहीं सुनने में आ रहा है कि गवर्नमेंट इज गोइंग टू पुट लॉट ऑफ टैक्स। सो नॉट ऑन FB, ओके फाइन, लेट मी बी वेरी क्लियर, थैंक यू, लेट मी फर्स्ट शो यू कि इट इज ऑलवेज देयर ऑन द फेसबुक, इट्स नॉट लाइक दिस इफ आई नेवर से the things are not there actually. Can you see my screen right now? I'm opening up the Facebook. Anybody confirm? Yes. Okay. Har candle kuch kehti hai. Bear market, maine dala hai. Rising 3 methods, yeh maine aapko bataya tha aaj. Yeh maine aaj Facebook mein bhi dala hai. Whatever it is, my didi always likes, is the first one to like it. Okay. I keep on putting a lot of things. Unique three patterns. मैंने डाला है सर, मैं बिना डाले कभी कोई बात नहीं बोलता। Thank you everybody also. We 2 months back we were just 1200 members in Facebook. Now with blessings and for the, everybody of you, we are approximately 8400 members till now, and we are approximately being joined by around 200 members yet. Please go back and try to make a candle combo out of it. You will come to know how it is, it works. This pattern was forming in one of the stocks, so please try and go and see it, what it forms. They have already given it. So ये चार्ट पे कोई काम नहीं करते, लेट्स सी इट, शायद हो सकता है कि नहीं काम करते हैं। सो दिस इज अनदर वे, आई हैव ऑलरेडी शोर यू थ्री साइड इनसाइड अप, सो दिस इज योर हैमर, लेट्स ड्रॉ एन हैमर हियर ओनली, दिस इज द हाई, दिस इज द हाई ऑफ दिस, सो वी हैव दिस पार्ट हैमर, दे वर्क हियर, सो
If anybody says it doesn't work, I am a little surprised by it. Now, anybody can see my trading view? Anybody can see my, you can see my trading view, no? Yes. Okay, fine. Now, let me first remove the drawing. Let's pick up any stock. Aajkal favorite kaun sa chal raha hai? Aajkal favorite chal raha hai? Ye, VBL. It is VBL. अब आप इसको ध्यान से देखें. Now let me first remove all the drawings. It should not make you pay. कोई अच्छा स्टॉक देखते हैं यार, मजेदार स्टॉक देखें कोई. बैंक निफ्टी देखते हैं. बैंक निफ्टी सबकी फेवरेट है. नो सर, आप देखें, आप अपनी हमेशा पहले सपोर्ट रेजिस्टेंस मार्क करें कहीं पे भी, किसी भी लेवल पे. आप यू से कि हमें नहीं पता कि आगे क्या हो रहा है, मैं इस लाइन के इस पॉइंट के अकॉर्डिंग सपोर्ट रेजिस्टेंस मार्क कर रहा हूं. ठीक है, दिस इज द पॉइंट आई एम टेकिंग. सो आई डोंट नो व्हाट हैज हैपेंड हियर, आई डोंट नो एनीथिंग अबाउट इट. मार्केट ऊपर जाती है, ऊपर जाके नीचे आ जाती है. नाउ नोटिस फ्यू थिंग्स. डन. ये आपकी क्या बनी? बन गया ऊपर से ग्रेवस्टोन डोजी टाइप का आपका कुछ, और वट एवर इट मे बी. वॉट डज इट इंडिकेट? यू वुड हैव बीन द फर्स्ट वन टू पिक अप ए सेल सिग्नल आउट हियर. सेम को ना 4 आर पे ले जाइए आप. आपका ये जो ब्लेंडिंग वाला इशू है वो ऑटोमेटिकली हमें दिख जाएगा सर. 4 आवर्स पे सर हम इंट्राडे नहीं करते ना सर. तो मैं सर सबको मैं आपको सर आई एम टेलिंग यू हाउ टू ब्लेंड दैट. तो ब्लेंड के लिए जस्ट ओके टाइम फ्रेम को चेंज कर देंगे, ब्लेंड हो जाएगा. ये देखो आप देखिए, अब तो मुझे बताने की भी जरूरत नहीं है, अब तो सबको समझ ही आ रहा है. ये आपका स्पिनिंग टॉप बन गया, ये माइनस हो गया, नीचे डंडी आ गई आपकी, ये हमारे एक ऊपर की तरफ बन गया. अब इन दोनों को ग्रेवस्टोन टोजी गलत दिखा रहा था, ये एक्चुअली स्पिनिंग टॉप बना था. स्पिनिंग टॉप 4 आवर में बनता रहता है ना. अब रिवर्सल साइंस है, इंडिसिसिवनेस है, ऊपर नहीं जा रहे हैं तो अब नीचे आएगा. अब आप इसको देखो, ये आपने हमने तो लाइन 1 आवर के अकॉर्डिंग डाली ना, तो अब यहां क्या बना आपका? अगेन एक स्पिनिंग टॉप है, इंडिसिसिवनेस है, नीचे कैंडल बंद हो रही है, आप ट्रेड लो नीचे. सी, आपको अपना लॉजिक समझ आना चाहिए. हाँ जो चलो लेट्स कम हियर, हम इसको माइनस कर लेते हैं तो हमारे ये माइनस हो गया, ये ऊपर से डंडी आ गई. लेट्स ड्रॉ इट, ऐसे तो हवा में समझ नहीं आएगा. ये ऊपर से डंडी आ गई, ये वाला हिस्सा आ गया, यहां पे हमारी एक लाइन आ गई, ये वाली लाइन होगी, फिर स्पिनिंग टॉप आ गया हमारे पास. सी अल्टीमेटली आपके पास घूम फिर के यही 2-3 कैंडल स्टिक बनेंगे. So, अगर आप बना रहे हो तो आपको पता है इस लेवल पे अगर इनडिसिसिवनेस है तो एटलीस्ट बुलिश साइड तो नहीं होने की आप कोशिश करोगे. क्या होता है यहां पे जाके मेंटालिटी ये आ जाती है, यार ये ना स्विंग लेने नीचे आया, मैं इसकी यहां पे ना बुलिश हो जाता हूं और यहीं पे हमारे लॉस होते हैं. जबकि क्लियर कट हमें नजर आ रहा है कि ये हमें ये बोल रहा है कि ये साइन ऑफ इनडिसिसिवनेस चल रहा है. आपकी नेक्स्ट कैंडल भी उसके नीचे खुली है, ये भी नीचे चल रहा है आपका काम. अब आप ये देखो इसको, मैं तो ऐसे करता हूं, ये 4 कैंडल्स है ना, लेट मी ट्राई टू क्लियर इट. इफ आई सी एट एनी लेवल आई विल ड्रॉ अ लाइन लाइक दिस. लास्ट कैंडल तक ये है, अगर 4, 4, 8, 12, 16, 20 घंटे तक अगर इनडिसिसिवनेस चल रही है तो इस स्टॉक में घुसने क्यों है इस लेवल पे, विच इज अप्रोक्सीमेटली 3 ट्रेडिंग डेज. दिस इज वेयर आई पिक्ड अप, और मैंने यहां पे बैंक निफ्टी को शॉर्ट मारा था. ये वो दिन है जब मुझे सबसे ज्यादा लॉस भी हुआ था. जब मैंने ये फॉर्मेशन देखी मैंने कहा ओ शिट, अब तो ये नीचे जाएगा पूरा, क्योंकि यहां पर इनडिसिसिवनेस शुरू हो चुकी थी. So this is where हमारी बैंक निफ्टी ने पीक मारा था 41,675.
सो मैं आप लोगों को ये एक छोटा सा फंडा दे रहा था. मैं आई डोंट नो मे बी समथिंग कुछ गलत बोल गया होंगे तो यार प्लीज एक्सक्यूज मी. अब जैसे मेरे अकॉर्डिंग बैंक निफ्टी अपना बॉटम लगा चुकी है, मेरे अकॉर्डिंग आई मे बी रॉन्ग यार, आई मीन आई एम नॉट दैट गुड. अब मेरा फंडा क्या है इसके बारे में, आई विल जस्ट पुट इट ऑन वन आवर. नाउ आई विल ट्राई टू ड्रॉ इट. दीज लास्ट 4-5 कैंडल्स. अब मैंने ए 5 कैंडल्स को पकड़ना है. ये मेरा हाई है, ये मेरा लो है. अल्टीमेटली मेरी कितनी बॉडी रहेगी, ये मेरा अपना प्रेडिक्शन है सर. आई मे बी रॉन्ग, कल क्या पता कोई न्यूज आ जाए रात को, मार्केट यहां आ जाए, कुछ नहीं है. बट मैं मुझे इस लेवल पे अब एंटर होने पे डबल माइंडेड में हो गया. यहां से मेरे अकॉर्डिंग बैंक निफ्टी ऊपर जाएगी. आप ये भी देखो, ये आपका स्पिनिंग टॉप बना, कैंडल ऊपर बंद हुई, आपकी मार्केट ऊपर गई. ऊपर जाके आपका क्या बना, शूटिंग स्टार, मार्केट नीचे आ गई. बीच में फायदा नहीं होता, इट्स ओनली एट सपोर्ट एंड रेजिस्टेंसेस. बीच में इट इज ओनली कंटिन्यूशन ऑफ पैटर्न्स. हाँ, बीच वाले का ट्रेड करने का सिस्टम टोटली डिफरेंट होता है. बीच में अगर डोजी मिल जाए उसका ट्रेडिंग का टोटली डिफरेंट पैटर्न है. आप चुपचाप मार्क लगाओ एंड उसके ब्रेकआउट की वेट करो 3 मिनट पे. जस्ट साइड ब्रेकआउट, चुपचाप ट्रेड ले लो, कुछ नहीं होता, वो जाएगा उसी डायरेक्शन में. अब मेरे अकॉर्डिंग बैंक निफ्टी शुड मूव अपवर्ड्स फ्रॉम हियर. दिस इज नोन एज साइन ऑफ बैंक निफ्टी रिट्रेसिंग. मेरी और पवन सर की परसों बात हुई थी इसके ऊपर. सो लेट्स गो एंड सी बजाज फाइनेंस, द वन विच गेव मी रीजनेबली गुड अमाउंट ऑफ मनी. I don't know what happened. मैं तो इसको लेके चलता हूँ कि मेरा तो यहाँ पे था, ये था, हाँ मेरा ये लेवल पे था बैंक निफ्टी. ये बजाज फाइनेंस 16th का मैंने लेवल मार्क किया था, बट आई डेंट नो वट इज गोइंग टू हैपन ऑन 18th. सो दिस वॉज माई लेवल. 15 minutes. ये 17th का है ना, हाँ इसको ऊपर ले जाओ. ये 17th को हमारा ऐसे मार्क हो गया था जोन. आप इस पैटर्न को देखो, हाई लो को मार्क करो. आपको इतने जोन में ही पता लग गया होना है कि ये कैंडल को जब आपने इतनी कैंडल्स को इकट्ठे जोड़ा है, ये तो नीचे आने को तैयारी में था. नीचे आया, वापस ऊपर गया. उस लेवल पर जाके देखो फिर क्या बनाया उसने. वन लॉन्ग बड़ा सारा शूटिंग स्टार and then it went down like this. वो हर लेवल पे जहां पे रिट्रेस करेगा वहां पे एक ऐसा पैटर्न बनाएगा जिसपे वो रिवर्सल बनेगा. आमतौर पे वो हैमर या शूटिंग स्टार होता है. मैं तो ऐसे कहता हूं, मैं इन्वर्टेड हैमर नहीं कहता. ऊपर से जो उल्टा बने तो वो शूटिंग स्टार हो गया, जो नीचे से बने वो हैमर हो गया. सो ये ऐसे बनता. सो दिस इज वेयर आई एंटर्ड इन बजाज फाइनेंस इस कैंडल के क्लोज पे, और मैंने यहां पे स्टॉप लॉस लगा दिया. बड़ा था स्टॉप लॉस बट लगा दिया. छोटे टाइम फ्रेम में यू मे गेट लिटिल मोर नॉइस बट यू विल बी लिटिल क्लियर व्हेन यू डू इट ऑन लार्जर टाइम फ्रेम. एटलीस्ट आपको फॉल्स एंट्री से बचा के रखेगा. और आपके स्टॉप लॉस अगर छोटी कैंडल्स हैं, जैसे ये है, अब इस कैंडल पे आप देखो, ये आपका हाई है, ये आपका हाई है, ये आपका माइनस हो गया. सो ये आपकी यहाँ के जो पहली कैंडल का ओपन है वहां से तो लेके ये नीचे हो गया. घूम के आपका क्या बना, हैमर. तो हैमर के बाद तो और ऊपर जाएगा ना. यहां पे आपका देखो क्या बन रहा है, ये आपका स्पिनिंग टॉप बन गया. सो ये तो चीजें आप जब नोटिस करना शुरू करोगे, आपकी आईज देखना शुरू करेंगी. सो ये होएगा, दिस इज हाउ आई पिक अप स्मॉल ट्रेड्स एट अ वेरी स्मॉल टाइम इंटरवल्स. मेरी बड़ी गंदी आदत है, मैं बहुत छोटे टाइम इसमें 5 मिनट्स में राम से बैठा देखता रहता. अब ये देखो क्या बना, हाई लो, ये माइनस हो गया आपका, ये बॉडी आ गई आपकी. सर क्या बन गया, सर क्या बना, लगता किसी को समझ. हाँ सर,
स्पिनिंग टॉप सर ड्रैगन फ्लाई डोजी बना। ड्रैगन फ्लाई कैसे बन गया सर? सर ड्रैगन फ्लाई पता, मैं बताता हूँ ड्रैगन फ्लाई कैसे बनेगा। अगर ये कैंडल यहाँ, अगर ये कैंडल यहाँ बंद होती और रेड वाली यहाँ बंद हो जाती, लेट मी फाइंड आउट हाउ टू मेक ए ड्रैगन फ्लाई। मैं भी दिखाता हूँ ड्रैगन फ्लाई कैसे बनाते हैं। सर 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 ये दिखाता हूँ आपको ड्रैगन फ्लाई, ये देखो ये बनती है ड्रैगन फ्लाई। इसकी ना ये ऊपर वाली विक भूल जाओ, बस जस्ट फॉरगेट दिस अपर विक। वी प्रिज्यूम दैट फाइव है ना, इसको और छोटा टाइम फ्रेम में चले जाते, छोटे टाइम फ्रेम में ये बन जाएगी ड्रैगन फ्लाई मोस्ट लाइकली। हाँ ये देखो ये बन जाएगी, ये हाई ये लो, इतना हिस्सा माइनस करके ये हो गया। ये आपका एक हैमर नहीं यार, ये तो हैमर बन गया, ये मजा नहीं आया, ये तो हैमर बन गया, ऐसी नहीं बन रही ना कोई। अंडरस्टूड अंडरस्टूड सर। तो ये आपको माइनस करके आना चाहिए सर, बल्कि जरूरी sir, ये sir, हो गया सर। सो एनीबॉडी एनी क्वेश्चंस टिल नाउ? या ये उल्टा हैमर में मुझे ड्राइव एक बनाना है। अब इन्होंने मुझे ना एक कीड़ा डाल दिया कि मैं जब तक वो दिखा, ये बनी बन गई सर, ढूंढ लिया ट्रेड। हाई लो ड्रैगन फ्लाई, छोटी सी बॉडी ड्रैगन फ्लाई आपकी, बूम। ये आप कहीं पे भी नेट पे चले जाओ, आपको ये कंसेप्ट अगर मिल जाए देन आई एम इग्नोरेंट अबाउट इट, बट मैं कोशिश किया कि आपको ढूंढो। सर देखो टारगेट का नहीं मैं बात कर रहा हूं सर, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट एनी टारगेट्स। मैंने आपको कोई स्ट्रैटेजी नहीं दे रहा सर, आई एम जस्ट टेलिंग यू कंसेप्ट, अपने दिमाग में बैठो कि गलत एंट्री ना करें। अब मैंने इसके बाद आप लोगों को जो पढ़ाना है वो है रेलवे ट्रैक। कितने को रेलवे ट्रैक के बारे में पता है एंड हाउ यू ट्रेड रेलवे ट्रैक्स? Anybody has an idea of trading according to Kings वाले सबसे ज्यादा खराब? No sir. Let's oh Singla साहब good evening. सर तुसी वैसे ना एक गल है सर, थोड़े चरण वाकई किथे ने? मेरे जमीन ते रखे हुए हैं। सर एक गल है, थोड़ा जा कंप्यूटर चो कढ के बाहर दे दियो। ਸਰ ਨਹੀਂ ਮਤਲਬ ਕੈਂਡਲਸ ਨੂੰ ਇੰਨੇ ਚੰਗੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸਮਝ ਆਉਣਾ, ਮਤਲਬ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਯੂ ਨੋ, ਮਤਲਬ ਐਂਗਲ ਹੀ ਚੇਂਜ ਕਰਦਾ ਸਰ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ, ਮਤਲਬ ਹਰ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਆਪਾਂ ਸਪੋਰਟ ਤੇ ਜਾਂ ਰੈਜ਼ਿਸਟੈਂਸ ਤੇ ਦੇਖੋ ਆਪਾਂ ਲੱਭਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਕੋਈ ਆਟੋਮੈਟਿਕ ਬਣੀ ਹੋਈ ਚੀਜ਼ ਮਿਲੇ। ਸਰ ਤੁਹਾਡੇ ਐਂਗਲ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਤਾਂ ਸਰ ਮਤਲਬ ਕਲਾਸ ਹੀ ਬਣ ਗਈ ਵੀ ਐਗਜੈਕਟਲੀ ਹਰ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਬਣਦਾ ਹੀ ਪਿਆ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਹੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਮਾਤ ਖਾ ਰਹੇ ਹੋ। ये सर वो तो हम सर मार्केट में हम तो खा रहे हैं। अब ये देखो इतनी प्यारी देख, अब आपको मैं एक छोटा सा एक जाते जाते एक बोनस चीज दिखा जाता हूं। जब आपको ये सब मिलता है ना बड़ा खुश हो जाए करो। ये जो बड़ी बड़ी पतली बॉडी, ये जो ड्रैगन फ्लाई मिला है, मेरे जैसे बंदे को तो ड्रैगन फ्लाई नजर आए मैं तो पागल हो जाता हूं। आई जस्ट मार्क हाई एंड लो। कितने का स्टॉप लॉस हुआ सर? 7625 is the entry price and 7612 13 rupaye ka stop loss in a 7600 share, less than 2% 0.2% sorry, aur aap trade le rahe ho, at least first target is your this much and second target is 2 and 1:2 mein nikal jao bahar. This is what is the advantage of having this kind of system. अगर आप कैंडल स्टिक पे ट्रेडिंग सीख जाओ ना, नथिंग लाइक इट, बहुत आसान होता है। अब ये देखो सेम फंडे को यहां पकड़ो, इसका लेवल कटा नहीं है आपका, एंड जस्ट सेट इन द ट्रेड और इसको आप लगा लो स्टॉप लॉस और छोड़ दो, बेटर हो। क्या होगा जहां से ज्यादा स्टॉप लॉस सेट हो जाएगी। अब ये बीच में देखो रेड डोजी आ गई आपकी, आपको कम से कम 1:2 का तो टारगेट देगी, 1:1 तो कंफर्मली देगी जिस साइड कटेगा ये। इसको पकड़ना आना चाहिए, ये फुल टाइम ट्रेडर्स का काम है, ये नॉर्मली नौसिखिए नहीं कर पाते हम लोग जो बहुत कम चार्ट पे बैठे हैं। बिकॉज कलर डजंट मेक ए डिफरेंस, इट्स द इनडिसिसिवनेस व्हिच मेक्स द रियल डिफरेंस। आप इसको कहीं पे भी देखो, लेट्स गो एंड सी IRCTC। IRCTC ने क्या किया था उस दिन जिस दिन इसने लोगों को मारा है, लेट्स गो एंड सी इट। ओके सो दिस इज ऑन 19th ऑफ अक्टूबर जिस दिन इसको गिरा है, सो लेट्स गो डाउन ऑन ए स्मॉलर टाइम फ्रेम।
सीधा ही हम छोटे टाइम फ्रेम पे चले जाते हैं। मतलब आपको समझ आ जाएगा कि आईआरसीटीसी ने आपको कितना मौका दिया बाहर निकलने का और लोग निकल नहीं रहे थे बाहर। लेट्स गो टू, एक समय मैं इसको ऊपर कर देता हूँ, 19th। मोहित जी ड्राइंग कर रहे हैं। दिस इज व्हाट वी आर टॉकिंग सर। वी आर टॉकिंग ऑफ दिस थिंग। क्या बना सर यहाँ पे, ये देखें। अगर आपने ये कैंडल भी मिस कर दिए, ये तीन चार आप इतनी कैंडल्स को मिला लो तो आपको ये क्या बन रहे, ये इनडिसिसिवनेस की हाइट्स थी। आपकी प्रैक्टिकली शूटिंग स्टार बना था यहां पे, उसके बाद एक डोजी, एक कट एंड इट वेंट डाउन लाइक एनीथिंग। नाउ लेट्स गो एंड सी इट ऑन ए शॉर्टर टाइम फ्रेम। अभी 15 मिनट पे देख रहे हैं ना, 5 मिनट पे देखते हैं। सर आपको तो उसने पूरा चीख चीख के बोल रहा था, मैं तो नीचे जा रहा हूं, आप निकल जाओ बाहर। ये देखें, ये क्या कैंडल्स आपको बना, ये क्या कहते हैं, कौन सा स्टार कहते हैं इसको, इवनिंग स्टार कहते हैं ना, ये कॉम्बिनेशन को इवनिंग स्टार कहते हैं ना, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, आई मे बी रॉन्ग समवट। यस सर, यस। उसने वहीं पे आपको इवनिंग स्टार एक बार बना के दिखाया। एंड लेट्स बी से कि भी बना हुआ है। नहीं नहीं, एक क्षण रुको, हमें नहीं पता आगे क्या हो रहा है, हम इस लेवल को मार्क करते हैं पहले। अरे यार लोग ना, कोई कैमरा ऑन कर लेता मेरे वहां पे ना हो जाती। नाउ यू सी इट, आया सर उसी लेवल पे। सर ये कैंडल्स को देखना और स्टडी करना सीखो, ये गेम के रियल पार्ट है। मास्टरी इसमें है कि आप मार्केट को कम पैसा दो। अब आप इतनी सारी कैंडल्स को माइनस करो, मैं इतनी सारी को बोल रहा हूं माइनस करो, ये आपका हाई है। आपकी लास्ट कैंडल ने आपको क्या दिखाया, शूटिंग स्टार। कितनी कैंडल हुई, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 31, 32, 33, 34, 35. प्रैक्टिकली आधे दिन के बाद उसने हमें शूटिंग स्टार बनाया, दिखा दिया कि भैया मैं तो नीचे गिरने वाला हूँ। क्या नजर लगी, आधे दिन के बाद उसने आपको बोला भैया मैं गिरने लगा हूं, अब तो निकल जाओ बाहर। अगर आपने ये चांस मिस कर दिया तो उसने आपको एक चांस यहाँ पे और दिया था, और यहाँ पे सबसे ज्यादा रिटेलर्स फंसे थे। आई नो, अजू बगी को खोल दे, दिस इज वेयर द, मैं इसको बहुत डिफरेंट तरीके से एनालाइज किया हुआ है। अगर मैं इसके आपको एक्चुअल एनालिसिस अपना दिखाऊंगा ना, तो यू विल बी शॉक्ड कि दैट वी वर गिवन एटलीस्ट 10 सिग्नल्स टू गेट आउट ऑफ दिस ट्रेड। मैंने इस दिन को सिर्फ इसकी विक, पता है आप अगर इसको देखो 1 आवर पे, ये आपका 1260, ये जब ये 6000 पे गया था, इसकी एक बहुत बड़ी ऐसे विक थी, सॉरी इसकी एक ऐसी विक गई थी ऊपर। सो ये बड़ी विक को मैंने बहुत स्टडी किया था बैठ के, कि ये बड़ी विक में ऐसा क्या हुआ था। सो वन मस्ट रीड ऑन टू दीज विक्स ऑल्सो, ये विक्स में क्या गेम होती है। ये देखो, ये एक विक थी, ये तब जब ये बड़े बड़े में था ना, तब ये विक आती थी, और ये छोटी विक में क्या गेम हुआ। आप इसको छोटी विक को भी देखो जिस दिन, अब ये देखो कितनी बड़ी बड़ी विक्स बन रही है। यू शुड ट्राई टू रीड दीज विक्स, आपको कितना अच्छा साइन दिया है। अब मैं इसको धीरे धीरे टाइम कम कर ही जा रहा हूं इस विक को देखने के लिए। 1 आवर के में उसने आपको क्या इंडिकेशन दिया, हैमर, और नीचे आते हैं हम, आधा टाइम कर देते हैं।
हैमर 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 सर अब और क्या चाहिए इससे ज्यादा आपको? शेयर तो आपको हर जगह चीख चीख के बोल रहा हूं, मैं तो आपको हैमर दे रहा हूं भैया यहां से उठाओ मुझे, मैं तो आपको हर टाइम फ्रेम में गया कि रिवर्सल का पहला साइन आपको हैमर मिलेगा और ऊपर से आपको शूटिंग स्टार मिलेगा, पर आपके सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस सही मार्क होनी चाहिए। अगर गलत मार्क हुए फिर नोबडी इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द लॉसेस। ये कंसेप्ट है, इसको अच्छी तरह समझें। मैंने जान के ये क्लास बड़ी लेट ले रहा हूं बिकॉज मैं सबका ये देख रहा था कि मैं जो फेसबुक में डाल रहा हूं वो किसी ने देखा भी है। अब मैं आपको एक चीज और दिखाता हूं, ये तो चलो मैंने डाला था, दूसरा है, किसी ने देखा था बुलिश इनगल्फिंग, बियरिश इनगल्फिंग, मॉर्निंग स्टार, इवनिंग स्टार को ग्राफिकल कैसे हम रिप्रेजेंट करते हैं? आई एम वेरी थैंकफुल टू करिश्मा शाह मैम, शी इज वेरी एक्टिव एंड शी पुट्स लॉट ऑफ गुड स्टॉक्स हियर। मैंने काफी सारे देखे हैं इनके एंड शी इज डूइंग वंडर्स। ये अच्छी बात है, मैं तो इधर उधर से कॉपी पेस्ट करता हूँ। नोबडी हैज सीन दिस पैटर्न कैंडलस्टिक, मैंने डाला हुआ है सारा बीच में, ओपन क्लोज एट द सेम लेवल। दिस इज हाउ यू टेक ए एंट्री इन ए लॉन्ग कंसोलिडेशन। आई एम जस्ट शो यू, आई हैव पुट इट समवेयर। या ये देखो, नजर आ रहे हैं ना सबको कैंडल पैटर्न रिप्रेजेंटेशन? आप प्लीज कंफर्म इट, इज अ डब्ल्यू पैटर्न एंड ब्रेकआउट एंड रीटेस्ट, एम पैटर्न ब्रेकआउट रीटेस्ट एंड इट्स डाउन, दैट इज हाउ इट बिकम्स द रिवर्सल पैटर्न्स। Bullish Harami, bearish Harami, it's like a falling wedge, triangle pattern, inverted head and shoulders. ये सब बना के डाले हुए हैं for you all. अरे बाप रे बाप, अब सूरज जी कह रहे हैं कि I should yeah. Suraj ji, I'm answering your first question is, yeah, indecisiveness at least should make us take this decision that we need not take any stance there. We should not be on the wrong side. We may be on the correct side. It is our bad luck that if our stop loss gets hit. If we are on the resistance and we see a hammer, we are not contemplating that the stock is going to break out and go. We will only wait for it a breakout, make a candlestick combination before we take a trade. And second question is marking support and resistances. We have already discussed in I think so 5-6 webinars. Agar koi aur lena chahta hai to le le. I am very poor in it. I am not very good in it. Mine is a very simple funda. Main aapko waise hi bata deta hu main kaise mark karta hu. Mujhe koi bhi time frame aap de do, chahe 15 minutes mein de do. I don't take it. If I am doing an intraday, प्रीवियस लो को आप मार्क कर लो, उसके हायर लो। मैं तो ऐसे ही करता हूं भाई। अब मेरे मेंटर्स भी बड़ी बार कहते थे कि सर आप ना आपकी बहुत सारे लेवल्स ठीक नहीं होते हैं, तो आई डू इट लाइक दिस ओनली। मेरे तो ऐसी लाइंस बनती हैं। अब इसके ऊपर जाएगा तो मैं इधर के लिए बैठ जाऊंगा, नीचे जाएगा तो आप करूंगा। अब मैं इसको आपको बता देता हूं मेरे लिए क्या बन रहा है। इसको माइनस कर दिया, इसको माइनस, दिस इज अ हैमर फॉर मी। Hammer at support at resistance carries no value for me. I'm not going to do anything. I'm going to wait. ये अब किधर जाता है? अब यहां ब्रेकआउट होके यहां पर कौन सा कैंडल स्टिक बनाएगा, मैं उसके अकॉर्डिंग इसके ऊपर बैठूंगा। अगर वो इसको तोड़ के नीचे आ जाता है, यहां मान लो कल एक रेड कैंडल आ जाती, तो ये तो मेरे लिए वो बन गया ना, शूटिंग स्टार बन गया, मैं नीचे बैठ जाऊंगा फिर। So ये तो गेम बहुत है। ये तो देखो इनडिसिसिवनेस होगी, ये दोनों कैंडल्स माइनस होगी, ये तो ऑलमोस्ट शूटिंग स्टार बन रहा है ग्रीन वाला, उसके ऊपर तो कैंडल मुझे फंसाने के लिए बनी हुई है ना। सो आई एम नॉट गोइंग टू एंटर हियर, ये मेरा रेजिस्टेंस लेवल है। सो आई एम नॉट गोइंग टू एंटर, आई विल ओनली एंटर ओवर 894 और आई विल प्ले फॉर दिस लेवल डायरेक्टली। सो एनी क्वेश्चंस नाउ एनीबॉडी हैज, बिकॉज आई एम ऑलमोस्ट डन। आई जस्ट नीड आई एम रिकॉर्डिंग, स्टॉप रिकॉर्डिंग फॉर इट।